तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो मैं बना रही हूँ नाश्ता, तो आप लोग देखना मैं क्या बना रही हूँ। ओके। तो ये मैंने टमाटर में हरी मिर्च और प्याज लिया हुआ है कट करके। इसमें मैं डालूँगी ये मेयोनीज़, वेज मेयोनीज़ है जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये है ब्रेड, और यहाँ बटर है। मैं ब्रेड को बटर से सेकूँगी। उसके बाद ये मेयोनीज़ मैं उसमें डाल रही हूँ। प्याज टमाटर इसमें मिक्स कर लेंगे और हल्का सा इसमें नमक डाल देंगे। थोड़ा नमक डालेंगे अपने स्वाद अनुसार। उसके बाद इसके आगे पीछे लगाएंगे बटर लगाने के बाद फिर हम इसे तवे पे सेक लेंगे एक साइड। इसमें बटर लगाने के बाद मैंने सेक लिया है। ये देखो एक साइड सेका है। इसके ऊपर अब वो डालेंगे पेस्ट जो मैंने बनाया था मेयोनीज डाल के। तो ये क्रीमी सा इसके ऊपर डाल देंगे। उसके बाद इसे अच्छे से फैला देंगे। उसके बाद जिधर से सेका हुआ पार्ट ऊपर से डाल देंगे। उसके बाद ये जाएगा तवे पे। दोनों साइड हमें सेकना होगा हल्का सा। उसके बाद गाइस चाय के साथ बहुत टेस्टी लगे। और ये मैंने चाय चढ़ा दिया है। ब्रेड यहाँ रेडी है हमारा सैंडविच मेयोनीज़ वाला। उसके बाद गाइस ये चाय बस बनने वाला, उसके बाद मैं स्टार्ट कर रही हूँ। गाइस बहुत ही यम्मी लगेगा खाने में। बहुत दिनों के बाद मैंने बनाया है। इसके बाद चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं पानी पी लेती हूँ। ओके। पापा चुप करिए, अभी मत बोलिए। बोलिए, गाना मत गाइए अभी। लेके जाइए डब्बा।
तो गाइस मैं फिनिश कर चुकी हूँ। तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।